Very good afternoon, friends. On behalf of CMS Vatavaran, I welcome you all. As you know that we are celebrating biodiversity and since 22nd of May, that was the World Biodiversity Day, we are doing a series of film screenings and a live Q&A session with some of the most prominent and most recognized environmental wildlife filmmakers from India. And today, you know that the program was scheduled at 5 p.m., but due to the PM's national address, we decided to delay the program, and that's why we are a little late today. So sorry for the inconvenience. Today, we are going to talk to documentary duo, whom I consider one of the biggest fan of their work, and it's my privilege that I know them personally since 2005-06, and I got privilege to work with them for a very short period of time, of course, but from that time I'm following them, and their work are wonderful. They won 3 national awards for their work. And if film can be a poem, then you can watch their film, and you will know how a serious film can be presented as a poem. So I'm very excited to invite two of my very very favorite filmmakers, Kavita Behal and Nandan Saxena. Hello, ma'am. Hello, sir. How are you? We are very fine. Thank you, Sabya, for this very warm introduction. We are part of the CMS Vatavaran family, and we are very glad to be back. It's my pleasure, sir, ma'am. Sir, kaise hain aap? Bas. Dua salam, sabka chalta rahe. Utna hi acha hai is mahol mein. So before we start, talking to you, let me have the privilege to give a little formal introduction of yours. So friends, Nandan Saxena and Kavita Behal are multinational film award-winning Indian documentary filmmakers and media trainers. Quitting journalism to tell stories through films, they set up Top Cut Films in 1997. And have since made a number of films exploring ecology, livelihoods, development, and human rights, winning 3 national film awards. Among those films are like I Cannot Give You My Forest, Cotton for My Shroud, and Candle in the Wind, which we are screening today, and which also won a special mention in 2013 National Film Award, as well as the John Abraham National Film Award for Best Documentary in Kerala. So, sir, and ma'am, you were into journalism, and you were doing great there. Then why you decided to leave the journalism and become a full time documentary filmmaker or a filmmaker? Sir? Philosophically, talking about it, Sabya, I think there's a time in life when you want to change a new leaf, when you want to turn a new leaf. Gee. I think our being in the Northeast provided us with that opportunity. Gee. We went to the Northeast as journalists, both of us, and we returned as, I think, in a more humane forms of what we went there as. Because we, once we were there, we understood that life was much more than a city-centric bubbles that we were living in when we were at Delhi. And there were many stories that needed to be told, which cannot just be encapsulated in a news capsule. And we just somehow got hooked to the region. Northeast is still very close to our hearts. And Nandan almost always wears the gamosa. Today he's not wearing it somehow. Yes. And we always say, that this 2-year stint in the Northeast changed our lives forever.
in many, many ways. We understood that we are in middle of an ocean, not a pond, that was Delhi. So when we came back, we got into the same rut of journalism. I had already done my 2 year stint in the Northeast and was offered a job in the Bureau, Indian Express Bureau. And I even tried doing it, but I just could not. I think I had left my heart somewhere back in the Northeast. And we wanted to make films on subjects that people weren't talking about, because being in the Northeast, you understood that पूरे सात जो स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट के, उनको इतनी सी जगह मिलती है एक अखबार के अंदर जी, या एक न्यूज चैनल में. सातों स्टेट्स कैसे एक दो कॉलम में या कभी सेंटर स्प्रेड की तरह समा सकते हैं? इट्स नॉट पॉसिबल. सो देयर वर सो मेनी स्टोरीज टू बी टोल्ड दैट वी जस्ट फेल्ट दैट परहैप्स डॉक्यूमेंट्री वुड सूट अस मोर एज एन आर्ट फॉर्म टू टेल दोज स्टोरीज फ्रॉम द मार्जिन्स. दे आर स्टिल एट द मार्जिन्स. But yeah, I think that was one conscious decision that we took. You very well said we were doing very well, both of us. I had completed 6 years at the Indian Express. Nandan was with various news programs. But then when the call comes, you have to turn a new leaf. You do that. And that's what we did. We followed our hearts. Pehal kisne ki? Who started ki now this is the time? Wo beech sabse pehle kaha? Kidhar hua wo? वो फायर किधर लगी सबसे पहले? You want to add something, Nandan? यार देखो मेरा मुंह मत खुलवाओ. सारा भाड़ा फोड़ दूंगा मैं. देखो यार सभ्य होता क्या है कि ये जो हम लोग न्यूज चिल्लाते हैं ना, बहुत बड़ी बात है. हाँ, आज प्राइम मिनिस्टर ने सेंट्रल विस्टा के लिए कितने करोड़ रुपए की बर्बादी की इंडियन टैक्स पेयर के पैसे की, और उसके बाद ये भी तोड़ दिया वो भी तोड़ दिया, और अखबार में मुखपृष्ठ पर उनकी छवि अंकित है, छाप रखी है. अगले सुबह ना उस समोसे उसमें बिखरे होंगे, पत्ते में छोले ले लो, पत्ते में समोसा ले लो. तो वो जी, वो एक दिन की वो जो चांदनी है, फिर उसके बाद तो गद्दी में आप पड़े हुए हैं. सो हमें ये समझ में आया कि अच्छा ठीक है, न्यूज इतना ज्यादा एफीमरल क्वांटिटी है कि आप ऐसा कीजिए ना कि आप अगर कहानी कहते हैं या काव्य में कहना चाहते हैं अपनी अनुभूतियों को, तो यार कुछ तो शेल्फ लाइफ हो, कुछ तो आप जाने के बाद भी लोग आपको याद करें और कहें हाँ यार ठीक है, कुछ तो कह गए ये लोग. सो इस आलम हैरत इब्रत में कुछ भी तो शराब नहीं होता, कोई नींद मिसाल नहीं बनती, कोई लम्हा ख्वाब नहीं होता. वाह वाह. हमने सोचा कि यार इस आग में जलते रहने से कभी इश्क करो और फिर देखो, इस आग में जलते रहने से कभी दिल पर आंच नहीं आती, कभी रंग खराब नहीं होता. सो ऐसा कुछ कर जाओ कि लोग कहें कि हाँ ठीक है, चले गए बड़े लोग, अपना काम कर गए. अब हम जो है इनकी फिल्में देख के, एटलीस्ट 20 साल पहले हिंदुस्तान में वो जो खेडूत थे, किसान थे हमारे, वो क्यों मरे थे? इतना बड़ा जेनोसाइड जो विश्व में कभी नहीं हुआ, मतलब द लार्जेस्ट जेनोसाइड इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, वो हमारे देश में इस वक्त ऑन है और हम लोग चल रहा है रोज, बिल्कुल सिलसिलेवार तरीके से ऑन है, और हम लोग कोई बात उसके बारे में नहीं करते हैं, कोई मीडिया उस पर प्रश्न नहीं उठाता है. हिंदू में साईनाथ साहब लिख के परेशान हो गए, तो हिंदू वालों ने उनको भी कहा भैया बहुत हो गया, आप हमें सरवाइव करने दीजिए इस फासिस्ट देश में, आप जाइए. सो बहुत सारे लोग चले गए, सिद्धार्थ वरदराजन चले गए, फिर नए वायर खुला, कोई खुला, मतलब कुछ लोगों ने अपनी अपनी छोटी छोटी पहलें शुरू की जो आज बहुत बड़ी हैं, तादाद में कम है लेकिन वो जोर में बड़ी है. दुआ साहब ने अलग अपना काम शुरू किया. तो भाई ये सब क्यों हुआ? ये सब इसलिए हुआ कि आप कुछ ऐसा कह जाइए जो आपके समय की कहानी बयां करता हो, और डॉक्यूमेंटेरियंस आर हिस्टोरियंस ऑफ योर टाइम, दे आर द क्रॉनिकलर्स ऑफ हिस्ट्री एज इट इज इन द मेकिंग, द मोमेंट इन विच द एंटायर history is encapsulated, that moment if you have captured on your camera and you can tell the story properly, I think you've done your job.
news wallahs also want to do this. So, but their medium is of that kind of a nature that it is so ephemeral, it is so transient, so that the history does not sort of remember all those things that have been said. But if we make a film on the cotton farmers' genocide, then that film is going to stay. It has traveled, it has got many awards in the country, it has got the National Film Award for the best investigative film, but it has also been invited to London as the headline film of the World Investigative Film Week. So things travel, and then they have a way of reaching universities and schools. We have had school screenings in India, we've had university screenings at London, in Melbourne, in Sydney. So we have seen our films, you know, going to the stratosphere and traveling. So, कभी कभी फिर ये समझ आता है कि जर्नलिस्ट जब थे तब हमारा इतना वो नहीं था, उड़ान की परवाज जो होती है ना वो उतनी नहीं थी, हमारा विंग स्पैन बड़ा नहीं था उस समय. ठीक है, कविता की अखबार में मुख्य पृष्ठ पर काफी खबरें छपती थी, मतलब शी गॉट द बॉटम स्प्रेड मेनी अ टाइम इन द इंडियन एक्सप्रेस एंड वी वर सो proud of it, her parents were proud of it, her editor called up ki boss ye kya ho raha hai tumhare yahan se itni khabrein, and she, it was really the high point at that point of time when we were very young. We just got married and shifted to the northeast, which was in we were 25 at that point in time. So before sir, when we moved sir, when you and ma'am decided that now this is the time for the next move, certainly ma'am was earning good, you were earning good, it was a, you know, ki har mahine salary aati hai, koi tension nahi hai, wo to aayegi hi aayegi. But from that to a totally new uncertain you know world, because documentary paise wali cheez nahi hai India mein. You cannot earn, you know, lakhs and crores of rupees. It's only that if you are passionate enough towards your cause or certain thing there, or towards, then you can be a documentary filmmaker. But ये कभी ख्याल नहीं आया कि भाई अभी अभी शादी हुई है, family चलेगी and एक settled जिंदगी से, क्योंकि that's a human psychology. Certainty से uncertainty की तरफ जाना, because पूरे universe जो है वो एक settled होना चाहता and you thought of going beyond that certainty. तो उस समय कुछ दिल में हुआ नहीं, कुछ सोचा नहीं, डिस्कशन जरूर किया होगा, वो प्रोसेस जानना चाहता, बिकॉज दैट थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ईच एंड एवरी फिल्म मेकर और द स्टूडेंट हु वांट टू बी अ फिल्म मेकर और अ पर्सन हु इज डूइंग समवेयर समथिंग एंड ही डिसाइडेड दैट नाउ दिस इज टाइम आई वांट टू मेक अ फिल्म. बाहर से फिल्म बहुत अच्छा लगता है, बट और आप जानते हैं कि इसमें कितनी परेशानी और कितनी दिक्कतें आती हैं. सो व्हेन यू डिसाइडेड दैट टाइम टू left that and go for this thing, kaise decide kiya, kya discussion kiya, kya man mein us samay ho raha tha, what were the, you know, kuch dar to nahi laga, dar laga to kya tha? Dekho, jo dar gaya so mar gaya. Very well sir. Bahut sari cheeze sabya aap soch ke nahi chalte life mein, planning se nahi chalte. समटाइम्स और बहुत कुछ डिपेंड करता है कि आप किस तरह के इंसान हैं. मी एंड नंदन हैव ऑलवेज काइंड ऑफ स्वैम अगेंस्ट द टाइड. फॉर इंस्टेंस, आई कम फ्रॉम अ फैमिली ऑफ एकेडमिशियंस. आई हैव एट लीस्ट, आई डोंट इवन रिमेंबर, 9 or 10 प्रोफेसर्स इन दिल्ली यूनिवर्सिटी फ्रॉम माई ओन फैमिली. यू नो, आई कम फ्रॉम दैट काइंड ऑफ अ फैमिली, सो इट वॉज बट नेचुरल फॉर माई पेरेंट्स टू थिंक ये पढ़ाएगी ही. और बहुत साल तक मैंने भी यही सोचा था. सो नेचुरल, माय फादर, माय अंकल्स, माय आंट्स, एवरीबॉडी वाज इन डीयू. बट वेल, आई डिडंट, शी वाज माय स्टूडेंट इन कॉलेज, यू नो, वी वर बोथ इनटू लिटरेचर. शी वाज माय स्टूडेंट इन कॉलेज एंड शी वाज द बेस्ट स्टूडेंट इन कॉलेज. सो मेरी दाढ़ी पे इनका दिल आ गया और मेरी बैरिटोन की खुशबू और उनकी, यू नो, तो गश खा के ये क्लास में गिर जाती थी, तो मुझको लगा कि बस ठीक है, सही है. सो वी वर ऑलवेज लाइक कि
स्पैम अगेंस्ट द टाइड, सो जर्नलिज्म की तरफ गए. कोई कभी परिवार में जर्नलिस्ट था ही नहीं, सो काइंड ऑफ वी वर द फर्स्ट वंस. आज मेरे परिवार में आई एम वेरी प्राउड टू से आई हैव एटलीस्ट 3 to 4 यंगस्टर्स हु आर जर्नलिस्ट. एंड उसके बाद फिर नंदन के साथ भी वही, बोथ ऑफ हिज पेरेंट्स आर टीचर्स, बट वेल वो ये इंजीनियर भी नहीं बने, आईएएस भी नहीं बने, ही बिकेम अ जर्नलिस्ट. उसके बाद हम नॉर्थ ईस्ट चले गए. इट वाजंट एन इजी डिसीजन इवन टू गो टू द नॉर्थ ईस्ट. या एंड दैट टाइम, अभी की बात नहीं है, दिल्ली छोड़ के यार कितने लोग नॉर्थ ईस्ट जाते हैं, लोग आज भी नहीं जाएंगे बिल्कुल. और मैं तो 1994 की बात कर रही हूँ, जबकि फोन्स नहीं होते थे जी, मोबाइल फोन्स नहीं होते थे. मतलब अपने परिवार के वहां जाके अपने परिवार के साथ बात करने के लिए एसटीडी बूथ की लाइन में खड़े होना पड़ता था. मेरे घर में पहली बार 1994 वो फोन लगा था, वही दैट वाज द फेज. और डायरेक्ट आप कॉल भी नहीं कर सकते थे, कहना पड़ता था भाई लगा दो नंबर जी. और एक साल हम लोग सर्किट हाउस में रहे क्योंकि हमें घर नहीं मिल पाया था. सो हम कहां से उठ के, दिल्ली से अपनी खुशी लाइफ से उठ के नॉर्थ ईस्ट. सो वहां पे 2 साल लेकिन कैसे गुजरे पता नहीं चला. और उन 2 सालों ने बहुत कुछ सिखाया. सबसे पहले तो ये सिखाया कि अपनी एक्सपेक्टेशन अपनी लाइफ से तोड़ना बहुत ज़रूरी है, वरना आप कभी भी कुछ नया एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, कभी भी कुछ नया जो कुछ मिलेगा उसको जी भी नहीं पाओगे ठीक से जी. तो बहुत बातें हुई, तुम ठीक कह रहे हो कि बहुत आसान डिसीजन नहीं था गिविंग अप आवर खुशी जॉब्स. और जो सैलरी तनख्वाह महीने के आखिर में आती है जी, उसके बिना कैसे गुजारा होगा. बहुत हिम्मत चाहिए मैम, बहुत मुश्किल था जी. और हमारे पेरेंट्स ने बहुत सपोर्ट किया हमें, क्योंकि जैसे हमारी तबीयत है वो तरबियत है, वो आज तक भी यही है कि पैसे जोड़ने हमें नहीं आते तो उनका सपोर्ट नहीं होता तो सचमुच में बहुत मुश्किल हो जाता. लेकिन ये था कि एक बार फैसला ले लिया, उस राह पे चल पड़े, तो फिर हम लोग रुके नहीं जी. कभी मन में दुविधा आई, मेरे जरूर आई कि क्या करें, सही जा रहे हैं नहीं जा रहे, लेकिन नंदन को बिल्कुल विश्वास था कि सही रास्ते पे हैं हम लोग जी. और बस फिर चलते चले गए. अब फिल्मों में आते हैं. इसका सच सच बता दूं, सच सच बता दूंगा बेटा. हाँ बताइए बताइए. यार सीन ऐसा था सभ्या, देखो साफ साफ बताता हूँ, अच्छी अच्छी बातें बता रही है, मैं देखो अंदर की पोल पट्टी बताता हूँ जी. हर देखो मैंने 7 साल काम किया लोगों के लिए, इसने भी 7 साल काम किया लोगों के लिए, ये टिक के बैठी रही 2 ऑर्गेनाइजेशंस में इसने काम, और मैंने 7 साल में शायद 7 एम्प्लॉयर्स बदले. और कमाल की बात यह है कि बदले, मैं बोल रहा हूँ ऐसे मुझ पे ताव दे के जैसे अरे मैंने नौकरी छोड़ के और मैं आगे बढ़ गया. अबे कुछ नहीं यार, मेरे को बाहर निकाल देते थे लोग. सर ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी ऐसे कि मुझे नहीं लगता कि कोई आपसे नाराज भी कभी हो सकता है. अरे भाई यही तो कमाल की बात थी, कमबख्त मुझको भी समझ में नहीं आया. और ऐसा माथा घुमा मेरा बॉस, क्योंकि मेरा जिस तरह का टेम्परामेंट है, मैं तो एक जगह टिक के बैठ जाता तो साला 7 साल क्या मैं अभी तक वहीं पे उनकी जी बैठ के और फिल्में बना रहा होता. देखो इसके लिए मैं वाउच कर सकती हूँ, मैं और नंदन अभी तक टिके हुए हैं वो तो मेरी बैरिटोन और मेरी दाढ़ी जो है बरकरार है सो इसलिए सर तो हुआ क्या, कहानी पूरी पूरी बताता हूँ जी जी. तो मुझको 6 महीने से 11 महीने के बीच में मुझको मेरे एम्प्लॉयर बाहर निकाल दे. सो आई हैव बीन टर्न्ड आउट ऑफ सो मेनी जॉब्स कि वो जो मुझको मैं ताव दे रहा था ना, मैं नीचे कर लेता हूँ वापस. ठीक है, तो मुझको ये समझ आया कि यार ये कुछ ना कुछ या तो मेरे साथ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है या ये कमबख्त एम्प्लॉयर्स के साथ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है. तो ये जितने लाला लोग हैं वो मुझको एम्प्लॉय नहीं कर सकते. सो मैं काम करता था गलत, मैं झूठ बोलता था गलत, मैं काम चोर था गलत, मैं दारू पी के काम करता था गलत. अरे भाई मैं इतना काम करता था कि मैं तीन तीन लोगों का काम इकट्ठा कर लेता था, मतलब अलोन जी.
एंड नई चीज सीखने से डरता नहीं था, नई रिस्पॉन्सिबिलिटी से साला आज तक मैं नहीं डरा हूँ। सो मुझको ये समझ आई कि भाई मैं जो सच बोलता हूँ इससे इनको बहुत कष्ट है। मतलब जी मैं जाके उनकी मीटिंग में खड़े होके या उनके घर में बैठ के उनके साथ उनकी दारू पी के और मैं सब साफ साफ बता देता था, बॉस ये काम ठीक नहीं हो रहा है, आप लोग क्या घास खोद रहे हो यार, मतलब आप नेशनल टेलीविजन पे आप ऐसी गंदी गंदी चीजें दिखाते हो, मतलब बिना काम किया हुआ निकम्मे रिपोर्टर आपके, निकम्मे कैमरामैन आपके, क्या है, व्हाट इज दिस। सो आई अर्न द डिसप्लेजर ऑफ अ लॉट ऑफ माई पीपल, माई फ्रेंड्स विद इन द कम्युनिटी एंड एंड माई एम्प्लॉयर्स डेफिनेटली। तो एट द स्मॉलेस्ट पॉसिबल एक्सक्यूज दे वुड सॉर्ट ऑफ से थैंक यू, हो गया आपके साथ। अगर वो नहीं होता तो मैं आज आपसे रूबरू नहीं होता, मैं जी उन बहुत सारे क्लर्क्स के रैट रेस में पड़ा होता किसी अजीब से लाले की दुकान में और कूची घिस रहा होता, मतलब कैमरे के साथ कूची घिस रहा होता। सो वो जो पोइट्री वाला ब्रश है मेरा, वो जो बोल्ड स्ट्रोक्स हैं और उसकी बारीक महीन स्ट्रोक्स हैं, वो शायद आपसे रूबरू नहीं हुए होते और आज हम ये गुफ्तगू का सिलसिला कायम नहीं कर पाते। नहीं सर, आप जो ये बात कर रहे हैं मैं इससे पूरी तरह सहमत हूँ, क्योंकि मुझे याद है जहाँ आपने कहा कि आप टेक्निक्स और उसमें आप जिस समय मैं आपके साथ आया था उस समय भी आप जो टेक्नोलॉजी यूज कर रहे थे वो बहुत कम लोगों के पास थी इंडिया में, या उस तरह से लोग टेक्निकल हुए नहीं थे। सो मुझे ये मैं बिल्कुल कह, और आप बिल्कुल साफ साफ कहने वाले थे, आप जब हमारी आपकी पहली बार मुलाकात हुई थी मैं वो घटना नहीं भूला हूँ, और आपने जो भी कहा बिल्कुल बिल्कुल बिना किसी लाग लपेट के कहा, और इसीलिए मैं आपका और मैम का तब से फैन हूँ। हालांकि मैं ज्यादा देर नहीं रह सका, अपनी होती है समय परिस्थिति की बात होती है। अब आप मैं अब फिल्मों पे आते हैं। एक चीज जो मैं हमेशा से आप लोगों से पूछना चाहता था, आज मुझे मौका मिला है, जितनी भी फिल्में मैं देखता हूँ, वो जो चाहे वो ट्रिलॉजी हो या बाकी फिल्में हो जिसके लिए आपको जाना जाता है, हर जगह पे ऑन कैमरा ऑन स्क्रीन कविता जी होती है, मैम होती है, और आप बिहाइंड द स्क्रीन। मैं इसका कारण जानना चाहता हूँ, क्या इसलिए कि आप हमेशा आपको कैमरे के सामने आना अच्छा नहीं लगता है, या आपको लगता है कि क्या कारण है? देखो नंदन, यार मुझे कैमरा नहीं बहुत इतना अच्छा अच्छा लगता करता है कैमरे के यार। सामने है ना। सच अ वंडरफुल सिनेमाटोग्राफर एंड अ प्लेजर टू वर्क विद। ही सो इंट्यूटिव, मतलब इनके जैसा अच्छा कोई और कैमरामैन मिले तो ये आ सकते हैं कैमरे के। अब वो ओके तो कोई मिला नहीं, तो क्या करें, फिर इनके पीछे ही रहना पड़ता है। जब और हम दूसरी फिल्म बात, बनाते हैं तो अक्सर मैंने समझा कि एज फिल्म मेकर्स जी वी वॉन्ट द ऑडियंस टू नो एंड सी हु वी आर। वी आर वेरी क्लियर अबाउट दिस। हमने कुछ फिल्में जरूर पहले शुरुआती दौर में बनाई जिनको हम वॉइस ऑफ गॉड नैरेटिव वाली फिल्म्स कह सकते हैं। जी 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 स्लोली, लाइक ऑल फिल्म मेकर्स डू, वी इवॉल्व आवर ओन लैंग्वेज, वी इवॉल्व आवर ओन स्टाइल एंड समथिंग दैट वी वर वेरी कंफर्टेबल विद, एंड दैट वॉज बींग विद द ऑडियंस वाइल एक्सप्लोरिंग एन इश्यू। और उसका एक ये जरिया था कि आप स्क्रीन पे दिखें, आप वहां पे हों, आप एक्सप्लोर करें। क्योंकि जब हमने ये फिल्में दिखाई लोगों को तो लोगों ने कहा कि हमें बहुत वी फील वेरी मच देयर विद यू व्हेन यू आर एक्सप्लोरिंग इट, वी फील वी आर देयर, इट्स नॉट समबडी यू नो हु इज लाइक अ वॉइस ऑफ गॉड काइंड ऑफ अ नैरेटिव एंड वी आर पुश्ड इनटू इट। सो दैट आल्सो वर्क्स फॉर आवर ऑडियंस। और हम कौन हैं, हम कहाँ से आते हैं, हमारी पॉलिटिक्स क्या है, हम किसके साथ खड़े होते हैं, हम ये फिल्में क्यों बना रहे हैं, ये सारी चीजें फिल्म में दिखती हैं। और आई थिंक वी आर वेरी कंफर्टेबल डूइंग दिस। Another question is that most of the protagonists of your films are ladies. So why you have decided to do that? Like why only ladies? Why all the films are focusing on ladies? Is due to your influence, ma'am, that सर ने कहा कि नहीं कविता चाहती है चेंज नहीं करेंगे? कॉटन एक्चुअली, देखो चीजें ना ऑर्गेनिकली इवॉल्व करती हैं।
जैसे कि कॉटन है, अगर हम कॉटन से ही शुरू करें तो कॉटन जब हमने ली तो इट वाज अबाउट द फेलियर ऑफ अ पॉलिसी ऑफ इंट्रोड्यूसिंग बीटी कॉटन, इंडियाज फर्स्ट कमर्शियली ग्रोन बीटी, द फेलियर ऑफ दैट क्रॉप एंड हाउ इट रेक हैवॉक ऑन द लाइव्स ऑफ द फार्मर्स. कितने लोग मरेंगे कि आप सुइसाइड कहेंगे, बोलते ही रहेंगे, और कितने और मरेंगे कि आप उसको जेनोसाइड कहना शुरू करेंगे, कब आप जागेंगे. इस तरीके की वो फिल्म है. इट्स अ प्योर इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्टिक पीस एज यू नो. उसमें एक्चुअली औरतें बहुत कम हैं एंड वी एक्चुअली फेल्ट वेरी गिल्टी अबाउट इट. हमने ये बनाते हुए भी सोचा था कि यार ये औरतों की कहानी, क्योंकि आदमी तो चला गया, उसके बाद वो लोन कौन उतारेगा, बच्चों को कौन देखेगा, बूढ़े माँ बाप को कौन देखेगा. औरतें तो आत्महत्या नहीं कर रही, आदमी तो चला गया, वो डटी रहती हैं, वो खड़ी रहती हैं. सो हमारे दिमाग में ये बात अटक सी गई कि औरतों की कहानी नहीं निकली है और हमें वो अब कहनी है. इट्स ओनली दैट व्हेन वी स्टार्टेड रिसर्चिंग फॉर दिस फिल्म वी अंडरस्टूड दैट द सुइसाइड्स हैव फाउंड अ न्यू बेस, पंजाब, द फूड बोल ऑफ इंडिया, द मोस्ट प्रॉस्परस स्टेट. यस, that's how we landed up doing Candles in the Wind. I pitched it to PT, they liked the idea. We had already started working on the film actually. So unka commissioning cycle nikla to maine kaha chalo if we can get even production money for it to usse bhi at least kuch kharche to niklenge hamare. Aur fir hame ye bhi lalach tha ki yaar doordarshan pe dikhai jayegi, jisliye film ban rahi hai at least usko visibility to milegi. क्योंकि जब आप फिल्म बनाते हैं तब आप अवार्ड्स के बारे में नहीं सोचते. बिल्कुल. आप सोचते हैं कि किस तरीके से ऐसी बने कि लोगों के दिल को छू जाए. तो उस तरीके से द विमेन केम इन कैंडल्स इन द विंड. और फिर जब हम आई कैन नॉट गिव यू माय फॉरेस्ट कहने गए तो उस टाइम जो हमें कैरेक्टर्स मिले और जो खूबसूरत थे वो सारी औरतें ही थी यार. देवर बिकॉज वही है जो कि दे आर द बैकबोन ऑफ rural economy, though most of them are not even considered farmers in our country, the women, but they are the ones, you know, who are like the backbone. So this film about the farmer suicide in Punjab which we are screening at the end of the film you were crying, and pehli baar bhi jab maine film dekha to wo kahin zehen mein mere wo reh gaya hai wo scene. Aur second time also today I was seeing while it was screening and then you were crying and sir was, you know, uska ek pura sequence. Do question, I had two questions. Once kya as a filmmaker, to main apne series mein aur bhi filmmaker se pooch chuka hu, kya as a filmmaker kya humko apne subject se too much attach ho jana chahiye, ye kahan tak sahi hai, और दूसरा ये कि आप क्यों रो रहे हैं? नहीं, why don't you start? I'll catch up. मुश्किल प्रश्न है क्योंकि तुम क्यों रो रहे हो तुम नहीं बता पाओगी. देखो जहां तक ये हिस्सा है फिल्म का. तुम कुछ बोल रहे हो, पूरा करो. देखो उसमें ये है कि यहाँ तक ये हिस्सा है प्रश्न का. भाई जब मैं चुप हो जाता तो तुम भी चुप हो जाती हो. कोई भी जब फिल्म होती है ना तो उसको डॉक्यूमेंट्री में आप पहले नहीं कह सकते कि क्या होगा. इट्स नॉट अ फीचर जिसकी आप स्क्रिप्ट लिख लोगे, सबमिट कर दोगे, डायलॉग्स लिख लोगे, एक्टर्स ढूंढ लोगे, लोकेशंस देख लोगे और फिर जाके कर लोगे. डॉक्यूमेंट्री ऐसी नहीं होती. जब आप डॉक्यूमेंट्री शुरू करते हैं तो डॉक्यूमेंट्री आपको बताती है कि कहाँ जाएगी वो, क्या होगा, कौन से कैरेक्टर्स मिलेंगे, और उस टाइम आपको डिसाइड करना होता है कि आपको क्या चाहिए. एक पूरा संसार खोल देती है डॉक्यूमेंट्री आपके आगे. आपको पिक एंड चूज करना होता है कि आपने कहाँ जाना है. और हमने कभी भी डॉक्यूमेंट्री चीजें बैलेंस करने के लिए तो बनाई नहीं. अब अगर कोई रो रहा है तो उसको देख के अगर आपको रोना नहीं आएगा तो आप एक ऐसे इंसान है, आप इंसान ही नहीं है. अब प्रश्न ये है कि आपको उसको दिखाना है या नहीं दिखाना.
आप सिर्फ उन्हीं का रोना दिखाएंगे या अपना दुख भी दिखाएंगे उसके साथ, जी और वो दुख सिर्फ आपका नहीं है, वो दुख हम सबका साझा है, बिल्कुल, क्योंकि हम एक ही देश के हिस्से हैं सारे। जी। सो नंदन और मेरी बहुत डिस्कशंस हुई इस बारे में कि मुझे अपना रोना उसमें रखना है या मुझे अपना दुख दिखाना है जी। या सिर्फ उन्हीं का दिखाना है। और मैं पहले अपना दुख नहीं दिखाना चाहती थी, मैं अपने आंसू सिर्फ अपने तक रखना चाहती थी। जी। जब फिल्म एडिट हुई और नंदन ने फर्स्ट कट बनाया और मुझे मेरे साथ शेयर किया, तो मैंने बोला ये हटाओ, ये क्यों रख दिया तुमने इसके अंदर, ये तो मेरी फिल्म नहीं है, ये तो इन औरतों की फिल्म है। तो नंदन ने कहा कि तुम शुरू से इस फिल्म में हो, तो तुम भी तो एक कैरेक्टर हो इसके अंदर, एक कैंडल इन द विंड की कैंडल तुम भी तो हो। जी। तो मैंने बोला हाँ वो सब तो ठीक है, लेकिन मैं अपने आप को रोते नहीं देख सकती स्क्रीन के ऊपर, ये मुझको नहीं। तो फिर नंदन ने मुझे कहा, जो कि मुझे बिल्कुल ठीक लगा, उन्होंने कहा कि वो औरतें अपने दिल के जख्म तुमको दिखा रही हैं, दे आर शेयरिंग द मोस्ट पेनफुल चैप्टर्स ऑफ देयर लाइव्स विद यू एंड दे आर क्राइंग, सो इफ यू गेट अफेक्टेड बाय इट, shouldn't the camera turn on you also and show what happens to those people who go and make such films? That would be honest if we are able to show that. And that really convinced me. I said, "Haan." वो जहाँ तक रोने की बात है, वो फिल्म आज भी चलती है तो मैं हमेशा पीछे बैठ के रोती ही पाई जाती हूँ। और unfortunately वो फिल्म का last sequence है, जब उसके बाद मुझे जाके ऑडियंस से बात करनी होती है तो मुझे बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि मैं रो रही होती हूँ तब तक पीछे। देखो ये सच है हमारे देश का, ये कोई एक्टिंग नहीं है जो किसी ने की हुई है। और अगर हम रोएंगे नहीं एक दूसरे के साथ, तो हम कभी एक दूसरे के साथ खड़े भी नहीं होंगे, वो हमेशा हमसे परे रहेंगे। दे विल ऑलवेज बी द अदर इन आर डॉक्यूमेंट्रीज, वी जस्ट ट्राई टू ब्रेक दिस वॉल ऑफ देम एंड अस। नंदन सर, वही क्वेश्चन है कि कांट वी डॉक्यूमेंटेरियन आर, क्या डॉक्यूमेंटेरियंस को डॉक्टर्स की तरह बिहेव नहीं करना चाहिए? उनके पास डेली मरीज आता है, वो बहुत तरीके से आता है, वो उसको बहुत तरीके की बीमारी होती है, वो उसका इलाज करता है, वो 100% अपना देता है, लेकिन द मोमेंट वो पेशेंट चला जाता है, डॉक्टर से उसकी अटैचमेंट खत्म हो जाती है, डॉक्टर उतना अटैच नहीं रहता। बट कहीं ना कहीं व्हाट आई एम सीइंग इन योर फिल्म, वो कहीं दिल से तार जैसा जुड़ा वाली सारे सब्जेक्ट्स, कहीं इतना अटैचमेंट एज ए डॉक्यूमेंटेरियन इज सही है ये? मुझे इसमें ये लगता है कि जिन लोगों को नैरेटिव को बैलेंस करना है तो वो लोग फिल्म ना बनाए तो अच्छा है, मतलब वो दुनिया पे इतना तो कम से कम कमबख्श इतना तो तवज्जो दें और इतना तो एहसान करें कि प्लीज फिल्म ना बनाए जी। भाई उनको पावर पॉइंट का प्रेजेंटेशन ही बनाना है और सब चीजें बैलेंस ही करनी है, ये क्या हुआ मेरे चेहरे के सामने लोगों आ गया, कोई बात नहीं समय ऐसे हो जाता। तो अगर हम लोग सारी चीजें बैलेंस करने की मुहिम में जुड़े हों तो फिल्म नहीं बन सकती। और डॉक्यूमेंटेरियंस को स्पेशली अगर उनके पास कहने को कुछ नहीं है, मतलब अगर एक पॉइंट ऑफ व्यू भी नहीं है कमबख्त, ले दे के अपने पास फकत एक नजर तो है, क्यों देखें जिंदगी को किसी की नजर से हम जी। माना कि इस जहां को न गुलजार कर सके, कुछ खार कम तो करे गुजरे जिधर से हम। तो भाई अगर फकत एक नजर भी नहीं है आपके पास और आपने वही ढाक के तीन पात कि भाई इधर का भी बताएंगे इधर का भी बताएंगे, तो भाई आप अर्णब गोस्वामी बन जाइए ना जाके किसी जाके गंदे से चैनल में, मतलब फिर वही कहिए ना कि इंडिया वॉन्ट्स टू नो एंड सबकी ऐसी की तैसी कर दूंगा और ये वट एवर such uncouth people, मतलब जर्नलिज्म के नाम पे बदनुमा धब्बे बदनुमा दाग, तो वैसा ही काम कीजिए। फिर आपको जरूरत क्या है नजाकत से नफासत से,
मोहब्बत से कुछ फिल्म कहने की, कुछ रूमानी उसमें हो जाए कभी तो आपको अच्छा लगे, कुछ पोइटिक हो जाए तो मज़ा आए। तो मेरा कहना ये है, इन सिंपल टर्म्स, इजी टू अंडरस्टैंड टर्म्स, इज अ डॉक्यूमेंटेरियन इज डेफिनेटली अ क्रॉनिकलर ऑफ हर टाइम्स, बट द डॉक्यूमेंटेरियन हैज टू हैव द एबिलिटी टू ज्वाइन द डॉट्स एंड टू सी वेयर द एजेंडा इज बींग सेट एंड हु इज दैट ब्लडी फूल हु इज सेटिंग द एजेंडा एंड वेदर इट इज गोइंग टू टेक केयर, इज इट एन इंक्लूसिव एजेंडा, इज इट एन एजेंडा फॉर नेशन, और इज इट एन एजेंडा ओनली फॉर द अंबानीज एंड अदानीज एंड टाटाज एंड अदर्स, एंड द रेस्ट ऑफ अस आर बींग टेकन फॉर अ राइड इन द नेम ऑफ डेमोक्रेसी, इज इट दैट, और इज इट अ पीपल सेंट्रिक अप्रोच, इज इट फॉर द फार्मर्स हु फीड अस एंड क्लोथ अस, जो हमें वस्त्र पूर्ण भी रखते हैं अन्नपूर्ण भी रखते हैं, क्या हम उनसे आंख मिला के कह सकते हैं कि भाई हम जो सरकार है, बहुत बड़ी सरकार है, हम तो वी द पीपल गिव देम द पावर टू रिप्रेजेंट अस ना, गिव देम द लीन टू रिप्रेजेंट अस, वो हमारे ओनर्स नहीं है, वो हमारे सर्वेंट्स हैं, वो हमारे हुक्मरान नहीं हैं, वो हमारे कारिंदे हैं, वो हमारे कारिंदे हैं जिनको हमने एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थमाई है, और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी दरकनार करके और रूलर का मैंटल अज्यूम करके बैठ गए हैं रायसीना हिल पे, और उनको लगता है कि देश उनकी बपौती है, देश उनकी बपौती था ना है। और अगर डॉक्यूमेंटेरियन बतौर डॉक्यूमेंटेरियन आप ये सच सच की तरह बयान नहीं कर सकते, तो कोई हक नहीं है आपको अपने आप को डॉक्यूमेंटेरियन कहने का। आप कहिए कि मैं एक फिक्शन बनाता हूँ, आप कहिए कि ये देश सोने की चिड़िया है, उस फिक्शन को मैं पर दे रहा हूँ, मैं उसी पे उसी बेबुनियाद राग को मैं लाता रहूंगा, बेशक मेरा गला बेसुरा है और मेरी तान में दम नहीं है, मेरी की हड्डी में दम नहीं है, तो मेरी तान में दम कहाँ से होगा। तो मेरा कहना यह है कि हर जी डॉक्यूमेंटेरियन जो अपने देश की मिट्टी से प्यार करता है, उसकी महक की खुशबू उसकी सांसों में बसी हुई है, उसको अपनी एक सिनेमैटिक लैंग्वेज को जरूर इजाद करना चाहिए, लेकिन उसको ये नहीं भूलना चाहिए कि भाई इधर की भी कही उधर की भी कही तो आपकी फिल्मेकर नहीं बन जाते। आई एम सॉरी, आपको पता होना चाहिए कि अगर मोनसांटो के पास बहुत पैसा है और वो आपके देश के बतेरे लीडर्स को खरीद चुका है, साइंटिफिक एस्टेब्लिशमेंट को खरीद चुका है, WHO को खरीद चुका है, अमेरिकन सेनेट को खरीद चुका है, तो आप फिल्म आएंगे तो आप फार्मर को जुबान देंगे, आप मोनसांटो को जुबान नहीं देंगे। बाय द वे, मोनसांटो को हमने कोशिश भी की थी, और जब जी लंदन में जब वर्ल्ड इन्वेस्टिगेटिव फिल्म वीक की हेडलाइन फिल्म के बतौर हमारी फिल्म दिखाई गई, उसके बाद बहुत जी बड़ी कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई इस फिल्म को लेके, इस जेनोसाइड जी को लेके, और उन्होंने मोनसांटो को इन्वाइट किया, एंड मोनसांटो चोज नॉट टू कम बिकॉज उनको या मालूम दे है कि नेवर कम टू या मेरे पिता जैसे लोग बैठे हैं सामने। सर फिर कमिंग बैक, मैं फिर से सवाल दूसरे एक और सवाल है जो मैं इन पिछले 15-16 दिनों से जो भी हमारे फिल्म मेकर्स आ रहे हैं उनसे मैं पूछ रहा हूँ। एक सवाल ये है कि या देयर सो हम वी आर आई एम ग्लैड इनफ कि द फिल्म मेकर्स व्हिच आर कमिंग इन लास्ट 18 डेज मोस्ट ऑफ देम आर नेशनल अवार्ड विनर फिल्म मेकर्स। वन थिंग आई वांट टू नो दैट व्हाई वी आर नॉट, जब फिल्म की बात होती है तो फिल्म का सबसे हाईएस्ट हम मानते हैं कि ऑस्कर है, और इतनी फिल्म मेकर्स है इंडिया में, हर साल नेशनल अवार्ड दिया जाता है। मैं आप लोगों की फिल्म को देखता हूं और मुझे नहीं लगता है कि कहीं भी किसी भी विश्व स्तरीय न कंटेंट में न इंटेंट में न टेक्नोलॉजी में किसी से कम है। भारत के ही सवाल पे स्माइल पिंकी जैसी फिल्में बनती है और उसको ऑस्कर मिलता है, हमको क्यों नहीं मिलता है, आपको क्यों नहीं मिलता है? या क्या हमारी फिल्में विश्व स्तरीय नहीं है? क्या हमें फिल्म बनाने की तमीज और तहजीब नहीं है जो जो कि विश्व ने तय की है? या क्या हमारे पास ऐसे ही फिल्म मेकर से अब अंधों में काना राजा, किसी को चुनना है तो हमने किसी को चुन करके हर साल नेशनल अवार्ड दे दिया? ये तीन चार को हम क्यों नहीं है वहां पे? क्या चीज है जहां हम में कमी है, या वो क्या चीज है जिसे वो नहीं देखना चाह रहे हैं?
मुझे ऐसा लगता है सभ्या कि हमें अपने क्राफ्ट पे काम करने की बहुत ज़रूरत है एज फिल्म मेकर्स, जी मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि जब हम लोग फिल्में देखते हैं जो कि बाहर के देशों से आती हैं, तो उनमें क्राफ्ट का, स्टोरी टेलिंग का लेवल बहुत अलग है। और स्पेशली मैं डॉक्यूमेंट्री के बारे में कहना चाहूंगी, क्योंकि मैंने बतौर डॉक्यूमेंट्री पिछले 30 साल जिए हैं। उसमें मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि हाथ में सिर्फ कैमरा ले लेने से और आजकल मोबाइल फोन्स आ जाने से जी आप फिल्म मेकर नहीं बन जाते। आपको अपने क्राफ्ट पे काम करने की बहुत बहुत जरूरत है। आपको कहानी समझने की जरूरत है। आपको कहानी कैसे कहनी है उसे समझने की जरूरत है। जी हमारे देश में कितने, आप बताएं, कितने इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि फिल्म मेकिंग सिखाते हैं लोगों को? बिल्कुल बहुत कम है, बहुत ज्यादा कम है। अफोर्डेबल की मैं बात कर रही हूँ। जी बिल्कुल और जो बहुत ऊंची फीस वाले हैं वहां भी लोगों को एडमिशन नहीं मिल रहा, और वहां से भी लोग निकल के कोई ऑस्कर नहीं ला रहे हैं। मैम, एक चीज मैं यहाँ कहना चाहूंगा। आपने कहा फिल्म स्कूल की, आप लोगों ने कौन सी फिल्म स्कूल ली? और मैं मानता हूं कि हमारे कॉन्टेम्पररी टॉप डॉक्यूमेंट्री फिल्मों में अगर आपकी फिल्में हम इंक्लूड करें तो कोई निकाल नहीं सकता है, चाहे वो कैंडल इन द विंड हो या बाकी ट्रिलॉजी की दोनों तीनों फिल्में, या आपकी वो फिल्म जो जिसकी हम जिसका हमने अभी तक जिक्र नहीं किया, जो वृंदावन के विधवाओं पर आपने करी है। देखो सभ्य, हम लोग जहां से आते हैं हम लोग थोड़े पागल वाले, पागल है ना हम लोग। वी आर नॉट द रेगुलर पीपल, वी आर टोटली मैड। आपने शुरू से तो हमारी पूरी कहानी कह दी कि हमने अपनी नौकरियां छोड़ी, नॉर्थ ईस्ट चले गए, डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर्स बन गए, डॉक्यूमेंट्री में पैसा नहीं है। सब कुछ खुद से सीखा हमने, वो सड़कें बनाई है जिनपे हम चले हैं लिटरली। और मुझे लगता है कि आप लोग जो टेक्नोलॉजी जिस तरह से यूज करते हैं आज के समय में कम लोग करते हैं। आप तो अब तो उसकी ट्रेनिंग भी देते हैं और वो ट्रेनिंग्स हाउसफुल रहती हैं। मैंने रात रात भर नंदन को देखा है मैनुअल्स पढ़ते हुए कि मैं एडिट कैसे करूं। आई मीन जो कलर ग्रेड कर रहे हैं आज, एडिट कर रहे हैं, उसके पहले कैमरा यूज कर रहे हैं। हम सचमुच किसी फिल्म स्कूल नहीं गए। लेकिन मैं ये नहीं बोलती लोगों को कि आप हमारे को फॉलो करो, क्योंकि हर एक को अपना रास्ता खुद देखना है। और आजकल कितने रिसोर्सेज हैं आप देखिए ना, जब हम चले थे हमारे पास कोई इंटरनेट नहीं था। जी बिल्कुल किताबें ढूंढ ढूंढ के हम लोग पढ़ते थे रात रात भर की, किस तरीके से फिल्में लोगों से बोरो करते थे कि यार ये फिल्में देखनी है प्लीज जी हमें दे दो किसी तरीके से। जी आजकल बहुत रिसोर्सेज हैं, बट मुझे ये लगता है कि हमारे क्राफ्ट की कमी है हमारे देश में। जी दूसरा ये हमेशा होता है सभ्य की जो बेस्ट फिल्म्स होती हैं वो ऑस्कर्स के लिए देश भी नहीं भेजता है। क्यों? फिल्म मेकर्स तो नहीं भेजते, क्यों? क्यों? क्योंकि सब जगह लोग हैं जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, इसलिए वो फिल्में जाती हैं जो ऑस्कर्स के लिए जाती हैं। ये सब मैं सुनना चाहता था। मैं चाहता था कि लोग भी जाने, लेकिन कोई जवाब नहीं दे रहा था। जिस तरह से आपने बोला है कि वो सिलेक्शन प्रोसेस भी मैं यहाँ बताता हूँ, यहाँ जो है। जी जी सर, सिलेक्शन मैं प्रोसेस बताता होता है, हूँ सरकार सरकारें भेजती मेरा हैं, फिल्म मेकर्स थोड़ा ना भेजते हैं। अगर कल मैं कहूँ कि मैं अपनी फिल्म ऑस्कर्स के लिए भेजूंगी तो मैं भेज सकती हूँ क्या? मैं नहीं भेज सकती। लेकिन नंदन सर मैं उस तरफ बात ही नहीं करना चाहती, मैं सिर्फ बात ये करना चाहती हूँ। दूसरा, तुमने शुरू में एक चीज बोली थी जिसके बारे में मैं अब बात करना चाहती हूँ। जी तुमने कहा था कि डॉक्यूमेंट्री में पैसा नहीं है। जी देखो अब डॉक्यूमेंट्री में पैसा है, जी हमारे देश में नहीं है, जी क्योंकि यहाँ डॉक्यूमेंट्री को कोई कुछ मानता ही नहीं है। वो जो कल्चर शुरू से, यहाँ डॉक्यूमेंट्री कल्चर अभी तक डेवलप नहीं हुआ है मैम। लेकिन मुझे ये कहना है क्योंकि मैं चाहती हूँ कि यंगस्टर्स आए और बनाए डॉक्यूमेंट्रीज। मैं जी ये नहीं चाहती कि लोग आगे नहीं आए और हमारी कहानियां की डॉक्यूमेंट्रीज बननी ही बंद हो जाए इस देश में अच्छी। मैं जी इसलिए आज ये कहना चाहती हूँ कि विदेशों में पिचिंग फोरम्स हैं जहाँ पे आप अपनी डॉक्यूमेंट्री पिच कर सकते हैं, आप इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस कर सकते हैं। यूरोपियन कंट्रीज में बहुत फंड्स हैं, आप वहाँ पार्टनर्स ढूंढें और जी आप अपनी फिल्में बना सकते हैं। आज डॉक्यूमेंट्री बनाना कहीं आसान है, हेलो जी आज फंड्स ढूंढना कहीं आसान है।
सर आ रही है आपकी आवाज? हमने जो 30 साल पहले जर्नी शुरू की उतनी टफ सर नहीं सिलेक्शन प्रोसेस की बात हो रही थी। हाँ, आई कांट हियर एनीबॉडी। क्यों? यू गाइस हियर मी? यस यस आई कांट हियर एनीबॉडी। व्हाई डोंट यू कम आउटसाइड? कम आउटसाइड। मैं बाहर आ जाऊँ? हाँ अच्छा, ऐसा कर लेते। या सो हेलो जी, वेलकम बैक। सो एक चीज मैं ऐड करना चाहता हूँ टू दैट एंटायर थिंग वी वर डिस्कसिंग अबाउट नॉट हैविंग द मनी एंड स्टिल गोइंग अहेड विद व्हाटएवर वी डिड। Okay. At that point of time, Siddharth was born. Siddhartha's son was born. Yes. In 96. Yes. And September he was born, and December we quit. I quit my job. Rather, I was thrown out of my job, and I decided ki aur kaam nahi karenge logon ke liye, kyunki wo kahani beech mein actually chhut gayi thi ki 6 mahine aur 11 mahine ke beech mein to mujhko nikal diya jayega. And I understood that much about my love affair with employers. So mujhko ye samajh aaya ki bahut zyada companies bachi nahi hai. DTV bacha tha, aaj tak bacha tha, lekin aaj tak main puri sahab se meeting ho gayi. Krishnan thoda senti ho gaye bechare. So is sab ke chalte SP Singh ne bahut koshish ki mujhko le jane ki wahan, but unhone kaha ki no, you're too senior. You're too talented for our team at that point of time. And they sort of could not take me on. So I calculated that ab bacha kaun kaun hai. Ab basically NDTV wale bhai sahab bache hain. Aur TV18 us waqt thoda bahut kaam kar rahe the, acha. So I said, okay, bahut zyada longevity nahi hai is mamle mein. To apna kaam karenge, apni reel ki haddi ko seedha rakhenge, aur paise ke liye bikenge nahi kabhi bhi. Kahani wo kahenge jo kehne ki zarurat hai. Aur apne tarah se kahenge. So, जब ये सब आप लोग ने सोच लिया हो तो उसके बाद एस कविता सेड कि अपनी हमने फिल्म स्कूल अपना खुद ही खड़ा किया, तो कैसे कम पैसे में भी अच्छा काम कर सकते हैं वो हमें सीखने की दरकार थी, बिकॉज वी नेवर हैड मनी। वी वर बोथ कमिंग फ्रॉम वेरी मिडिल क्लास फैमिलीज। हर पेरेंट्स वर टीचर्स, माई पेरेंट्स वर टीचर्स। वी नेवर हैड एनी मनी। 1670 रुपये थे हमारे बैंक में जब सिद्धार्थ छोटा सा बेबी था, और आई डिसाइडेड नॉट टू लुक फॉर अनदर जॉब। डिसम्बर 96 एंड वी फॉर्म्ड आर ओन कंपनी, एंड उसके बाद से तो इट्स लाइक इट हैज़ बीन अ लॉट ऑफ अप्स एंड डाउन्स। हिम्मत इसकी है एक्चुअली, सच बात बताऊँ। ये तो कह देती है ना नंदन, काफ़ी अड़ के खड़ा था एंड व्हाटएवर, तो ठीक है, मैं तो मान लिया कि मैं अड़ियल आदमी हूँ। इसकी बहुत हिम्मत है। अगर ये साथ नहीं देती तो मैं नहीं कर सकता था कुछ भी। अगर ये बराबरी का रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके नहीं चलती तो गाड़ी भाई दो पहियों पे चलती है, बाइसिकल हमारी, तो अगर एक पहिया काम ना करे तो दूसरा पहिया कुछ नहीं कर सकता। सो एंड शी ऑल्सो चार्टेड वेरी अननोन टेरिटरी, and we chose to walk that path. We made our own roads and we paved our roads with good intentions and with duaen jo hame buzurgon ne di, jin maon ki kahani humne kahi, un maon ne hamare sir pe haath phera, iske sir pe zyada phera, mere sir pe kam phera, to dekho mere baal ud gaye, to ye cheating nahi hai. No, another thing that I want to say here, I think, though I know we are running out of time, because you're talking about the awards. For us, we are thankful and grateful that our work has been appreciated. We got many, many awards, but these are not our real awards. Yeah. Our real awards are what people have gifted to us, their love, their blessings. The farmers, wherever we've been with our films, people have told us they've never seen such films. That's what are our real awards. And that's what, and this is what keep us going. Okay. This is what was gifted to us by one of the school kids
on the outside in Hosur, in near Bangalore, when we screened cotton farmer shroud for them, they were very young kids, 7th, 8th, 6th class. We didn't want to screen this film. We said it's too hard. Their principal said, no, they are children of farmers. And after the screening, a child came to us, gifted us this, his colored box, and said, please take it with you. I said, I'll just take the outer cover. I didn't want to take his crayons. He said, no, this is a gift to you and sir. Look, you are both of them, you are there on the cover. Please take this from me. So this is our award. This is higher than any National Film Award for us. This is the Academy Award. Yes. Given by that student. No doubt, sir. 7th standard student whose father was a farmer, is a farmer. And he saw the worth of cotton for my shroud. And he said, ki boss, why does our scientific establishment not question our government? We have so many rocket scientists and everybody in our country and such important people. Why can't they see what the government is doing to the farmers? Why don't they stand with the farmers? He says, this is my question. And I really didn't have an answer. I said, you're right, beta. The government is failing the people. The scientists are failing its people. And the people are failing our own farmers who feed us every day. And I said, I'm sorry. Wow. So this is our Academy Award. And the true Academy Award is this. But the fake Academy Award that they run out there, usme aap gin lijiye pichle kai saalon mein, kai barson mein, kitni auraton ka shumar hai un awards mein, kitne people of color ka shumar hai, kya unki representation, wo sirf white male telling that story of the rich Americans and the rich Europeans, unka club hai, unki jo society hai jo uske liye nominate karti hai, aap uska thoda sa bhi agar gyan ho uske bare mein aapko, to aap dekhenge ki wo ek tarah ke log hain, usme representation baki logon ka nahi hai, aur wo usi ko waisa hi rakhna chahte hain, usi ko celebrate karna chahte hain, usi ko perpetuate karna chahte hain, aur unse to borrow their leaves. Hamare Hindustan ke National Film Awards mein aap dekhiye juries ko kitni बुरी तरह से मैनिपुलेट किया गया है पिछले 4 साल में, कितनी बुरी तरह से एक ही तरह की चीज को फरोग दे रहे हैं, और हम जैसे वॉइसेस को, जो भी आदमी रीढ़ की हड्डी रखता है उसको सवाल ही नहीं उठता कि नेशनल फिल्म अवार्ड्स में कंसीडर भी किया जाए. सो सर पूछ तो मैं आपसे बहुत सारी चीजें, बड़ी बहुत इच्छा है, आई शुड हैव, लेकिन मेरे पास समय नहीं है. मैं सोचता हूँ किसी और दिन we will definitely talk about, because you both, sir, and aap dono, you are like a, you know, encyclopedia of so many things, of the filmmaking, of scripting. There are so many processes that we want to understand and learn from you, or but probably phir kabhi sir. But rakhne se pehle hum ye isko band kare, ye session khatam kare usse pehle, एक चीज मैं जरूर जानना चाहूंगा, आ क्या, अब क्या नेक्स्ट, व्हाट आर द प्रोजेक्ट्स यू आर वर्किंग ऑन? इस वक्त पिछले साल जब पैंडेमिक ने सब चीज को बंद कर दिया, तो हमने क्या किया, हमने अपने कैमरे उठाए और फ्रॉम बिहाइंड द कैमरा हम इन फ्रंट ऑफ द कैमरा आ गए. वी इन्वर्टेड द गेज ऑफ द लेंस एंड वी बिकेम आवर ओन सब्जेक्ट्स. सो कविता मुझको फिल्म कर रही है, मैं कविता को फिल्म कर रहा हूँ, सिद्धार्थ हम दोनों को फिल्म कर रहा है, हम सिद्धार्थ को फिल्म कर रहे हैं, और ये बहुत ही बारीक फिल्म मेकिंग है, बोल्ड स्ट्रोक्स की नहीं, मिनिएचर ब्रश स्ट्रोक्स की फिल्म मेकिंग है. एंड जब हमारा जो अपार्टमेंट है दैट बिकम्स आर यूनिवर्स एंड व्यू आउटसाइड आर विंडो एंड आर बालकनी दैट इज डिफाइनिंग आर होराइजन. सो ये उस तरह की एक फिल्म मेकिंग की हम लोग ने कोशिश की, और एक फिल्म ऑलरेडी पिच कर चुके हैं कविता और सिद्धार्थ मिलके, डॉकेज कोलकाता पे, जिस पे काफ़ी ट्रैक्शन है, काफ़ी पसंद किया गया उसको. और जो मैं बना रहा हूँ कविता के साथ मिलके, उसमें अभी कुछ हिस्से हम फॉलो करना चाहते हैं, क्योंकि वो
अनफोल्डिंग स्टोरी है. जैसे दिल्ली से हमने मूव किया बाहर और उसके बाद फिर पैंडेमिक में क्या हुआ, अब पैंडेमिक जब चल रहा है तो मेरे पेरेंट्स के साथ क्या गुजर रही है, हम लोग के ऊपर क्या गुजर रही है यहाँ पर. तो इट्स अ ऑनगोइंग सागा. अपार्ट फ्रॉम दीज टू फिल्म्स वी हैव फिल्म्ड सो मच इन द लास्ट वन डेकेड, मे बी द लास्ट टू डेकेड्स, बट द लास्ट वन डेकेड इज व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट राइट नाउ, अबाउट वेरी इंपॉर्टेंट इश्यूज अबाउट द लाइफ ऑफ द नेशन, अबाउट द फार्मर्स इन द नेशन. एंड we are continuing on those threads and we have that material with us. We are working on that footage slowly. We are working on a film on the artist Jatin Das. We are working on a film on Bahauddin Dagar, and we are working on a very intense film with Otto Paul Cox, who was a Dutch born filmmaker who moved to Australia down under, settled at Melbourne. And we spent the last 15 days of Paul's life living in his apartment with him. And wow, what we recorded with him is his last postcard to the world. Wow. So we're working on that film as well. We will be eagerly waiting for those films. And we're continuing with our workshops. You were asking na, tumhara ghar kaise chalta aur filmen kaise banti hain, filmon mein to paisa nahi hai. Sahi hai, bilkul theek hai. लेकिन आप तरीके ढूंढते हो, तो हमने जैसे फिल्म मेकिंग सीखी अब हम उसको फिल्म मेकिंग को सिखाते हैं. तो अब हम वर्कशॉप्स को ऑनलाइन ले गए हैं. अभी हमने एक 15 दिन का वर्कशॉप अभी मैं यही पूछने वाला था सर जी, प्लीज बताएं. अगले 3 साल अभी ऐसा ही चलने वाला है. जो ये प्लान्ड पैंडेमिक है, मतलब ये पैंडेमिक नहीं है, ये प्लान्डेमिक है. फिल्म भी इसमें आप ये समझ के चलिए कि अगर आपको ये लग रहा हो ना कि अभी ये स्विच ऑफ करेंगे और ये खत्म हो जाएगा, दुस्वप्न है. आंख खुलेगी तो मैं फिर से उसी यूनिवर्स में पाया जाऊंगा या पाई जाऊंगी जिसमें मैं पहले थी, स्वच्छंद विचरण करूंगी. नहीं होने वाला, नहीं होने. अगले 3-4 साल तक ये आपको ऐसे ही बंद रखेंगे और यही सब होने वाला है. तो उसके लिए भाई फिर तैयार हो जाओ ना. रोना रोने से तो दुनिया नहीं बदलने वाली. आप डिप्रेशन में आओगे, आपकी प्रॉब्लम है बॉस. You've got to deal with that depression. You've got to have your spine straight. And you say, ki boss, main isko bhi survive karungi. Main apni immunity pe kaam karungi. Mujhe aapki vaccine nahi chahiye. Mujhko aapka remdesivir nahi chahiye. Mujhko apni immunity wapas chahiye. Mujhe aapki body mein 3 lakh viruses aur bacteria zinda hain jo aapko zinda rakhte hain. Aapka biome aur aapka virome. Please Google that. एंड आपके पास समय कम है इसलिए उस दिशा में नहीं जा रहे, बट हमारी ऑनलाइन वर्कशॉप्स पुरजोर वापस शुरू कर रहे हैं हम लोग. एंड ऑलरेडी वी हैड टू. ओके, सो इफ समवन वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दैट वर्कशॉप, व्हाट ही और शी शुड डू? दे शुड फर्स्ट ऑफ ऑल फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक, नंदन सक्सेना एंड कविता बहल, सो दैट वी अनाउंस आवर वर्कशॉप्स ऑन आवर फेसबुक एंड इंस्टाग्राम अकाउंट्स. Yeah. And then they can join. And generally, what about the fees, sir? How much is the fees? How much is the fee depends exactly on what group we are targeting. Are we targeting a school group, a beginners group, or are we talking to filmmakers who have been making money out of their films? So depends on that. Depends on how long the engagement is going to be, and depends on ke aap beginners ko akshar gyan dete hain, unko words कहना सिखाते हैं. आप इंटरमीडिएट लेवल वालों को सेंटेंसेस बोलना सिखाते हैं, उनकी लय ताल गति सिखाते हैं, पैराग्राफ में कैसे संबोधन किया जाएगा वो सिखाते हैं. और एडवांस स्टेज पे आप उनको तरन्नुम में जाने को सिखाते हैं, आप उनको पोइट्री करना सिखाते हैं. सो मजमून वही है, लिफाफा बदलता है, कहने का तरीका बदलता है, अंदाज बयां बदलता है और उसकी कॉम्प्लेक्सिटी बदलती है. सो फ्रॉम डिवाइसेस टू वेरी बिग डिवाइसेस, हम सारी चीज कोशिश करते हैं कि वी शुड सॉर्ट ऑफ सिंप्लीफाई एंड ओपन अ लॉट ऑफ विंडोज फॉर पीपल. सर, समय कब का खत्म हो गया, हमने उस सारी सीमाएं पार कर ली. बस खत्म करने से पहले लास्ट क्वेश्चन जी, यू हैव सो मेनी फिल्म्स, आई वांट टू वॉच दोज फिल्म्स, हाउ कैन आई वॉच दोज फिल्म्स प्लीज? Sabhya, you can visit our Top Cock Films page on Vimeo.
Okay. And there we have there are two films, Cotton Farmer Shroud and I Cannot Give You My Forest, on Vimeo on demand. Okay. And charges are not much, just about what you would spend to purchase a DVD. And you can watch both the films there. Candles in the Wind is on Vimeo. It is free of charge. Anybody can watch it. So, and you can write to us, send us a message if you want to see any other of our films. And we are slowly going to put all our films on Vimeo. Yeah. Wow. Yeah. Wonderful. Blockbusters are going to be too shy because they don't want hard-hitting content unless Netflix or somebody has the guts to take our films on. And then when it's on Vimeo, you can watch it anytime according to your convenience. Yes, you know. Yes. Always. Yeah. Thank you very much, Kavita ma'am, Nandan sir. It was really great talking to you. मुझे आपसे बहुत सारा सवाल पूछना था लेकिन मैं कुछ नहीं पूछ पाया. ये प्रोग्राम चार घंटे चलता तभी मजा आता. But समय ना आप समय. Pleasure talking to you, Sabya. Thank you so much. Thank you, CMS Vatavaran. Yeah, thank you. Pleasure is all ours. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Have a great day. Good night, sir. Dear friends, this was Kavita Behal and Nandan Saxena, and I have they are one of the most most prominent filmmakers, environment and filmmakers of our time. They had made some very beautiful films, which you can go and two of his films is in on Vimeo, so you can go and you can watch the film. Tomorrow will be the last session of this series, where we will be talking to a wonderful filmmaker. And tomorrow we are also going to have a special session with Swati Tyagarajan, whose film was Oscar winner this time. And we will try to understand her process. She was also a journalist, and she was editor, environment editor at NDTV. So we will also know so many, like her journey and her thought process and the filming process. So you can go to our website, www.cmsvatavaran.org, and you can get yourself registered for Swati Tyagarajan's program, that is invite only. And in the evening at 5 o'clock, we will have another question and answer session with another filmmaker. So before closing the session, I want to express my gratitude to our festival, our program partners, High Commission of Canada in India and European Union in India. Thank you once again, friends. Hope to see you tomorrow again. Good night.